हाय फ्रेंड्स, मैं आबिद अंसारी। आप देख रहे हैं स्टार बॉडी वर्क। मेरे पास आज एक पोलो आई है, वॉक्सवैगन पोलो। कस्टमर का बोलना है कि पिकअप का इशू है, इसमें पिकअप बराबर लेता नहीं है और गाड़ी झटका देती है, यानी गाड़ी जर्क मारता है। तो इसको हम पहले ट्रायल लेंगे, छोटा सा एक टेस्ट ड्राइव लेंगे, उसके बाद देखेंगे क्या प्रॉब्लम आ रहा है इसमें। तो देख सकते हो फ्रेंड्स, मैं इसका टेस्ट ड्राइव ले रहा हूँ और गाड़ी इतना जर्क मार रहा है, ये पूरा गाड़ी जर्क मार रहा है। तो इसका मुझे इग्निशन कॉइल या तो स्पार्क प्लग शॉर्ट हुआ होगा, ऐसा तो मुझे लग रहा है। तो गाड़ी का पिकअप बिल्कुल जीरो है, पिकअप तो कुछ भी नहीं ले रहा है गाड़ी, और मिस फायरिंग है गाड़ी। एक्चुअली मिस फायर की वजह से ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है इसमें। तो देखेंगे मिस फायर किस वजह से हो रहा है, क्या इसका इग्निशन कॉइल गया है, क्या स्पार्क प्लग गया है, क्या कुछ और इशू है। तो देखते हैं क्या है। तो देख सकते दोस्तों, इसमें दो फॉल्ट आ रहा है, एक मिस फायर, एक इग्निशन एक्चुएशन सिलेंडर टू ओपन सर्किट। यानी कि इसका अगर इग्निशन कॉइल गया होगा तो ये फॉल्ट आता है, या तो उसका इग्निशन कॉइल का वायर कट हो गया होगा तो ये फॉल्ट आता है। तो इसका 2 नंबर सिलेंडर मिस फायर हो रहा है, उसके वजह से इसका पिकअप का इशू है और झटके लेने का इशू है, इसलिए जर्क मार के चल रही है और पिकअप बिल्कुल जीरो है इसको। तो देखते हैं खोल के क्या है। तो देख सकते हो दोस्तों, इसका कपलर वगैरह तो बराबर लगा हुआ है, इधर से वायरिंग वगैरह भी कट नहीं दिख रहा है। तो पहला हम इसका स्पार्क प्लग खोलते हैं, स्पार्क प्लग कैसा कंडीशन है वो देखते हैं, और उसके बाद फिर स्पार्क प्लग अगर ख़राब रहेगा तो स्पार्क प्लग रिप्लेस करेंगे। और इसका 2 नंबर सिलेंडर का फॉल्ट बता रहा था और मिसिंग 2 नंबर में ही है। तो मैं एक ये इग्निशन कॉइल, तो आप देख सकते दोस्तों, इसका इग्निशन कॉइल खोल दिया मैंने, और इग्निशन कॉइल का हालत बहुत ही बेकार दिख रहा है। ना जाने कितने सालों से खोला ही नहीं था, कभी रिप्लेस हुआ ही नहीं। तो हम इग्निशन कॉइल 2 नंबर का इग्निशन कॉइल एक रिप्लेस करेंगे और 3 स्पार्क प्लग रिप्लेस करेंगे, और उसके बाद देखते हैं कैसा परफॉर्मेंस है इसका। ये एनजीके का हमने स्पार्क प्लग लिया है और हीरो कॉइल कंपनी का इग्निशन कॉइल मंगाया हूँ। तो देखते हैं दोनों रिप्लेस करके। तो आप देख सकते हैं, इसका इग्निशन कॉइल रिप्लेस कर दिया हूँ। ये 2 नंबर का न्यू डाला हूँ, ये आपका सेकेंड है, न्यू इग्निशन कॉइल इधर है, और 3 स्पार्क प्लग चेंज कर दिया हूँ। इसके बाद फिर देखते हैं, एक छोटा सा टेस्ट ड्राइव लेते हैं, और उसके बाद देखते हैं कैसा इसका पिकअप वगैरह का परफॉर्मेंस कैसा है। एक छोटा सा ट्रायल लेते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, इसका इग्निशन कॉइल का प्रॉब्लम था, इग्निशन कॉइल चेंज कर दिया, स्पार्क प्लग भी चेंज कर दिया। उसके बाद पिकअप एकदम नॉर्मल हो गया, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है पिकअप वगैरह में, बिंदास पिकअप ले रहा है। तो मेन प्रॉब्लम इसका इग्निशन कॉइल का था। इग्निशन कॉइल इसका 2 नंबर का जो कॉइल था वो शॉर्ट हो गया था। तो शॉर्ट होने की वजह से 2 ही सिलेंडर इसका काम कर रहा था, इसके लिए पिकअप नहीं था और बीच बीच में झटका दे रहा था। और स्पार्क प्लग कभी चेंज हुआ नहीं था, इसके लिए मैंने स्पार्क प्लग भी चेंज कर दिया। और आप देख सकते हो इसका फॉल्ट कोड भी कोई भी फॉल्ट कोड नहीं है, नो फॉल्ट कोड, कोई फॉल्ट कोड नहीं है इसमें अभी फिलहाल।
तो हमारा गाड़ी फाइनल हो गया